जोधपुर में श्री रामलीला आयोजन समिति की ओर से 3 दिवसीय मानस रामायण का आयोजन 25 अक्टूबर से कमला नेहरू नगर स्थित आदर्श विद्या मंदिर केशव परिसर में किया जाएगा। खास बात यह है कि इस रामलीला में 300 से अधिक कलाकार हिस्सा ले रहे हैं। इनमें 10 वर्ष से लेकर 70 वर्ष तक के कलाकार शामिल है। यह सभी जोधपुर के ही रहने वाले हैं। इनमें स्कूल स्टूडेंट्स से लेकर व्यावसायिक उद्यमी भी कलाकार बने हुए हैं। बिना किसी शुल्क के सभी रामलीला की रिहर्सल में पिछले करीब 1.5 माह से जुटे हुए हैं। जानकारी देते हुए आयोजन समिति अध्यक्ष निर्मल गहलोत ने बताया कि इस बार की रामलीला आधुनिक समय को ध्यान में रखते हुए तैयार की गई है, जिसमें कई बड़े कलाकारों ने अपनी आवाज दी है। इसमें रामानंद सागर के रामायण सीरियल में राम की भूमिका अदा करने वाले अरुण गोविल ने भी आवाज दी है।